पास एक A20 आया है। इसमें जो प्रॉब्लम है ना, लोगो रीस्टेट पे है। और इसमें जो और एक प्रॉब्लम है, कस्टमर ने बताया साउंड की प्रॉब्लम है। ठीक है, जो भी होगा आप लोगों के सामने होगा, जो भी काम होगा आप लोगों के सामने ही करेंगे। ठीक है, आप लोग देखो, अभी फ़ोन को चेक करेंगे, दिखा देते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, आप लोगों के सामने दिखाते हैं। ठीक है, हम लोग चालू करता है। देखो इसमें तो दिखा रहा है बैटरी पर चार्ज नहीं है। ठीक है, आप लोगों को डीसी पे चेक करके दिखाते हैं। ठीक है, हम स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। इसमें बोर्ड को बाहर निकालेंगे, निकालने के बाद डीसी से चेक करेंगे। एक एक पॉइंट को चेक करेंगे। हम स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे, कोई भी तुक्केबाजी काम नहीं करेंगे। ठीक है, आप लोग वीडियो पे बने रहिए और देखते रहिए। देखते हैं डीसी लगा या पावर ट्रिगर करने से कितना रीडिंग लेते हैं। देखो 124, 496, 396 ऐसे ही कुछ रीडिंग ले रहा है। अभी देखते हैं हमारा लोगो कितने देर तक रहते हैं और कितने देर बाद लोगो रीस्टार्ट करता है। ठीक है, आप लोग डीसी पे ध्यान दो। ठीक है, और स्क्रीन पे ध्यान दो कितने। देखो हमारा जो फ़ोन है लोगो रीस्टार्ट हो गया। अभी हम क्या करेंगे, बोर्ड को बाहर निकालेंगे। निकालने के बाद बोर्ड की जो कंडीशन है ना, आप लोगों को दिखाएंगे। देखिए बाहर से बोर्ड की जो कंडीशन है ना, एकदम फ्रेश है। अभी बोर्ड को बाहर निकालेंगे। निकालने के बाद जो भी होगा आप लोगों के सामने ही दिखाई देगा। ठीक है, किसी ने काम किया हुआ क्या नहीं, आप लोगों के सामने ही दिखाएंगे। आप लोगों को भी पता चलेगा क्या क्या काम हुआ है अंदर। देखते हैं बाहर निकालने के बाद। आप लोग बने रहिए वीडियो पे, वीडियो को स्किप मत कीजिए भाई। देखो अंदर का जो टीना है ना, देखो कटा हुआ है। और देखो गौर से देखो, किसी ने काम किया हुआ है। ऑडियो सेक्शन में कॉइल भी नहीं है, एक कॉइल भी रिमूव है। ठीक है, किसी ने काम किया हुआ है। अभी हम अपने तरह चेक करेंगे, एक एक पॉइंट को स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे। आप लोग देखते रहिए, वीडियो पर बने रहिए। माइक्रोस्कोपिक कैमरा पे आइए। इसमें जो CPU लगा है SM7150 का है। देखो भाई इधर भी काम हुआ है। ठीक है, देखो ऑडियो सेक्शन में कॉइल भी नहीं है। देखो इसमें जो CPU है ना SM7150, इस CPU ड्राई होने के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट होता है। जैसे ऑडियो काम नहीं करेगा, फॉरेन कैमरा काम नहीं करेगा, बहुत सारी प्रॉब्लम आती है भाई। अभी हम हल्का हाथों से स्क्रैपर से ग्लू को रिमूव करेंगे। ज़्यादा तो ग्लू नहीं है, जो भी है आप लोगों के सामने रिमूव करेंगे। इस टीना को थोड़ा सा कटिंग करके लेंगे, क्योंकि इसमें दिक्कत करेगी, इसलिए हम टीना को रिमूव करेंगे हल्का कटिंग करके। अभी हम क्या करेंगे, इसमें जो और एक प्रॉब्लम है भाई, इस CPU की लोगो रीस्टेट इस CPU ड्राई होने से भी करता है। इसलिए हम पहले ही CPU को रिमूव करेंगे। CPU की चारों साइड जो ग्लू लगा था, हम हल्का हाथों से स्क्रैपर से क्लीन किया। हल्का हाथों से करना है। ठीक है, CPU को अभी हम रिमूव करेंगे फ्लैग फेस डालकर। हमारा जो SMD है ना, क्विक की है 857DW प्लस है। हम इसमें हीट रखेंगे 370, एयर जो रखेंगे 3 पर। आप लोग देखो हल्का हाथों से CPU को रिमूव करना है। ज़्यादा ज़बरदस्ती करोगे तो आपका प्रिंट डैमेज हो सकता है। हल्का हाथों से CPU को बाहर निकालना है। आप लोग वीडियो पे बने रहिए, देखते रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए।
हमारा देखो एक भी प्रिंट डैमेज नहीं हुआ। देखो आप लोग गौर से देखो, एक भी प्रिंट डैमेज नहीं हुआ, ठीक है। क्योंकि हम हल्का हाथों से किया है भाई, ज़्यादा ज़बरदस्ती करने से प्रिंट डैमेज होता है। हम हल्का हाथों से आयरन से, जो भी ग्लू है आयरन से क्लीन करेंगे। आप लोग वीडियो पे बने रहिए और देखते रहिए। ग्लू रिमूव करने के टाइम आप लोगों को प्रॉपर नहीं दिखा पाए क्योंकि हमारा जो कैमरा है ना बंद हो गया था। इसलिए देखो हम क्लीनिंग करने के बाद भी आप लोगों को डिसोल्डिंग वायर से कैसे 0-0 करना है, देखो आप लोगों को दिखा दिया। अच्छे से 0-0 करना है, एक भी ब्लैक पेस्ट नहीं बोट में रहना चाहिए, अच्छे से क्लीन करना चाहिए भाई, तब भी आपका काम 110% सक्सेसफुल होगा, ठीक है। आप लोग वीडियो पे बने रहिए, देखते रहिए, स्किप मत कीजिए भाई। वीडियो देखकर भाई सपोर्ट करो यार, आप लोग सपोर्ट ही नहीं करते। अभी हम सीपीयू को क्लीन करेंगे। जो भी ब्लैक पेस्ट है सीपीयू के ऊपर हम आयरन से क्लीन करेंगे। थोड़ा ब्लैक पेस्ट डाल के आयरन से हल्का हाथों से ब्लैक पेस्ट को रिमूव करेंगे। अभी हम सीपीयू को डिसोल्डिंग वायर से 0-0 कर लेंगे। आप लोग वीडियो पे बने रहिए और देखते रहिए।
CPU रिवॉल्विंग करना कंप्लीट हो गया। अभी बोर्ड में फिक्स करेंगे CPU को। आप लोग वीडियो पे बने रहिए और देखते रहिए। हमारा CPU लगाने के टाइम में हमारा जो SMD का जो हीट रखेगा 370 पर और ER जो रखेंगे हम 2 पर। देखो हमारा CPU लगाना कंप्लीट हो गया। जो भी काम किया है आप लोगों के सामने किया है। देखते हैं हमारा फ़ोन चालू होता है क्या नहीं। ठीक है, देखिए वही बोर्ड है, आप लोग देखो। अभी हम क्या करेंगे, इसमें जो ऑडियो सेक्शन में देखो आप लोग, यहाँ पर एक कॉइल नहीं है। ठीक है, ऑडियो सेक्शन में 2 कॉइल होता है। ठीक है, यहाँ पर एक कॉइल नहीं है, आप लोग देखो। अभी हम क्या करेंगे, उस कॉइल को लगाएंगे। लगाने के बाद चेक करेंगे हमारा फ़ोन चालू होता है क्या नहीं, जो भी प्रॉब्लम था वो सॉल्व होता है क्या नहीं। जो भी होगा आप लोगों के सामने होगा, आप लोगों के सामने ही चेक करेंगे। देखो वही बोर्ड है। अभी हम चेक करेंगे, देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है क्या नहीं, फ़ोन चालू होता है क्या नहीं। अभी आप लोगों के सामने चेक करेंगे। जो भी होगा आप लोगों के सामने ही होगा। देखते हैं बोर्ड को लगाने के बाद। अभी हम कैमरा को लगा रहा है। आप लोग वीडियो पे बने रहिए, देखते रहिए। अभी हम चेक करेंगे, देखते हैं हमारा फ़ोन चालू होता है क्या नहीं। अभी हम चार्जर लगा के चेक करेंगे, देखते हैं फ़ोन चालू होता है क्या नहीं। ठीक है, देखो फ़ोन पे लोगो आ गया रेडमी का। ठीक है, फ़ोन शायद चालू हो गया। अभी हम पावर ट्रिगर करके फ़ोन को ऑन करेंगे। देखते हैं हमारा जो और एक प्रॉब्लम बताया था कस्टमर ने, साउंड की प्रॉब्लम बताया था। देखते हैं हमारा साउंड आते हैं क्या नहीं। आप लोगों के सामने ही चेक करेंगे भाई। वीडियो को अच्छे लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिए। फ़ोन तो सेकंड लोगों पे आ गया। अभी देखते हैं पूरा चालू होता है क्या नहीं, क्योंकि हमारा जो प्रॉब्लम था लोगो रीस्टार्ट का था। चालू भी हो गया। ठीक है, अभी आप लोगों को साउंड चेक करके दिखाते हैं। ये देखो साउंड भी आ गया। ठीक है,